क्वेश्चंस दिया गया हमें टाइम एंड वर्क का। क्वेश्चन क्या दिया गया, ए 6 डेज में कार्य को करता है, बी उसी कार्य को 12 दिन में करता है, तो ए प्लस बी। तो ए प्लस बी कितने दिन में करेगा, दोनों को क्या कर देंगे मल्टीप्लाई 6 × 12 और दोनों को क्या कर देंगे प्लस और उनसे डिवाइड कर देंगे। तो क्या होगा 12 12 6 72 और 12 और 6 18, किससे हो जाएगा 4 से डिवाइड हो जाएगा। तो ए प्लस बी 4 डेज में उस कार्य को कंप्लीट कर देंगे। ये वाला बताना ए प्लस बी उस कार्य को कितने दिन में कंप्लीट कर देंगे। थैंक यू फ्रेंड्स।